दोस्तों ई ए अगर एक साथ आए तो इनका साउंड लॉन्ग ई भी हो सकता है और शॉर्ट ए भी हो सकता है। एग्जाम्पल के लिए रिपीट, यहाँ लॉन्ग ई साउंड है। मीट, सीट, टीज, टी। और कहीं कहीं और ई ए एक साथ हो तो वहाँ पे ए साउंड होता है, शॉर्ट पढ़ते हैं, जैसे कि स्प्रेड, वेदर, लेदर, फेदर।